हेलो गाइस, वेलकम टू माय मिनी व्लॉग। राधे राधे, सभी को राम राम। और आजकल मैं वीडियो नहीं बना पा रही हूँ क्योंकि मैं साफ़ सफाई में लगी हुई हूँ नवरात्रों की, इसलिए मैं वीडियो नहीं बना पा रही हूँ। और आज मैं करूँगी फ्रिज की सफाई। ये देखिए मेरा फ्रिज गंदा हो रहा है, फिर मैं आपको उसके साफ़ करने के बाद दिखाऊँगी। और मैंने की है किचन की सफाई। अभी मैं आपको अपनी किचन दिखाती हूँ सारी। ये देखिए, मैंने सारी अभी 2 दिन से मैं अपनी किचन में लगी हुई हूँ और मैंने अपनी किचन की सफाई की है। और आप बताओ मेरी किचन कर दो स्टार्ट। टमाटर मैंने पहले ही ऑलरेडी वॉश करके रखे हुए हैं ताकि फ्रिज गंदा ना हो मेरा। गाइस, मेरा फ्रिज साफ़ हो चुका है। बताइए मैंने कैसी सफाई की है अपने फ्रिज की, प्लीज़ बताइएगा। मैंने फ्रिज की सफाई हो चुकी है। अब आप बताना मैंने अपना फ्रिज कैसे साफ़ किया है। ये देखो,